कुलचे नहीं खाने कभी दोबारा। तो बता नीतीश कैसा है? ये मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाता हूँ। ये देखो, ये आराम से जो है, ये देखो कितना सॉफ्ट है और बहुत ही गर्म है। इसको आगे दिखा दो जरा। चिल्ली खा रहा हूँ। चलिए फिर। And it's the same thing. Can you please show our users these paintings? These paintings are yeah, this is good. This is more of these are of Roman Empire, and this was actually painted in 1500. रीड मिल गया क्या? इसको हाथ लगा देखते को मजा आएगा। मंकी पंकी हाथ से छीन के ले जाएगा। दोनों देख के आए थे। सनराइज तो सनराइज उधर आएंगे क्या? देखिए उनको फिर आना है यहाँ। क्यों? आना तो पर टैक्सी है। टैक्सी यहाँ नहीं है। टैक्सी दिख क्यों नहीं रही? वो टैक्सी और पे घूम के आना, घूम के आना। फोन पे आना, फोन पे आना। बहुत कुछ है। विशाल के लिए लेते कुछ यहाँ से तो क्या लेके गर्मी है इतने ही रहना। पीछे तो लग रहा था जैसे कुछ है नहीं। यहाँ पे आके तो नैनीताल जैसी मार्केट नहीं है अरे। ये क्या था? चेकना क्या? चेकना भाई ना मार्केट अच्छी यार। यहाँ पे आना चाहिए था, वहाँ पीछे खा लिया घर। सही 200 रुपये खर्च कर दिए यहाँ पे। यहाँ पे तो यार मार्केट तो बहुत बड़ा है। हम कितना किलोमीटर चले होंगे अभी? आइसक्रीम देखिए अभी चलो देख लेते हैं। चलो मेरे को भी लग रहा है। अच्छा ये है उसकी इज्जत नहीं करते। क्यों? ओ यार इसके पीछे से मैं चाहिए लात मार। काफ़ी कुछ है। क्या लगता है कैसे होंगे? बढ़िया होंगे। नहीं सिनेमैटिक शूट बनाया कर यार। सही लग रहे हैं यार। साले एक मोमोज की प्लेट है। बहुत ही लोगों से वो खुला नहीं था, ये खुला है। हाँ हाँ पेड़ कम
खास चलना बेटा खास। एक पैकेट यार एक तो बनवानी है अगर महंगा नहीं क्या बाहर का मेरी हेलो ठीक है चलो आओ फटाफट रे एक्चुअली टिब्बत है ये कितने की नॉन वेज मोमोज ही हैं क्या बस ये तो बंद हो गया ऊपर को जाता है यहाँ से ऊपर से भी जा सकते हैं या तो वापस चल पड़ो उल्टी ये बना रहा वो लोग आगे यहाँ से जा चुके नागरा ज़्यादा आगे तो नहीं, वो नहीं पार्किंग के साथ है। और ये तो सच में फंस हैं मेरे को तो मजाक कर रहे सच में है ना उधर रहते यार तू अलग ही चीजें देख रहा है देख नहीं रहा है सही में देख मेरी कुछ वो होती है क्यूरियोसिटी मैंने ये क्या उसमें कुछ पकड़ा हुआ है अगर चेंज हो रही है पकड़ा हुआ है सही पूरा पुल तेरा भाई जी हाँ तो कुछ ऑर्डर ले फिर आप चैनल के अंदर हमारे पास स्पेशलिटी है टी है पकौड़े हैं आई विल टेक ब्लैक कॉफी विद शुगर विद शुगर और विदाउट शुगर विद शुगर कैपुचिनो एस्प्रेसो इट्स ब्लैक कॉफी आई ऑलरेडी टोल्ड यू ब्लैक कॉफी सर वो छाव में पड़ा हुआ था यही है पंचपुला के 2 पुल तीसरा हो रहा फोटो तो मैं ये सब था बहुत किया बच्चे वीडियो कॉल करता हूँ बस चल रहे हैं देख 7:30 हो गए हमको 8:30 बजे तक ये मेरा वो लग रहा है चल झरने ही जा है तो मैं इधर से आ रहा हूँ राम राम जीजू अबे ये कहाँ पहुँच गया रविंदर हेलो हाय हेलो हेलो हाय ये समथिंग क्या शो ब्रो जी पहुंच गए हम पहुंच गए यू कैन टॉक व्हाट डू यू वांट टू टॉक ब्रो This India is great, man. India is great. And This place is and very what was this place
This place is also in India, na? So पीछे वो पीछे झरना है थोड़ा छोटा सा. I mean, I'm talking about all of this. But this place is good. Can you show that? Please? Yeah, sure. Yeah. This place is very nice. This is normal Dhara, but this is very, beautiful. Yeah, this is very good beautiful in and this time. peaceful, You know, and I want to. यहाँ पे ठंडी है यहाँ पे. Thank you. Okay. So guys, here we are at the end of day 1. तो हाँ. ब्लॉग में सिंगिंग, बैकग्राउंड म्यूजिक की जरूरत ही नहीं. अब तो जरूरत है. इश्क का मर्ज क्या, क्या हो गया? सामने कुछ पूछे हो गया? अब हमें वापस जाना है उतना ही जितना हम चल के आए हैं वहाँ पे ब्रो. 2.3 आज आते ना गूगल से वो पूछ लेंगे बाइक. ये देखो यहाँ पे झरना हो सकता था, मतलब नदी हो सकती थी. And a beautiful river can be there, but this is not. You don't get what you deserve. अरे हाँ, संतुष्टि नाम की चीज नहीं है. गाने लगा दें. गाने क्या लगा? पागल. उधर सुन लिया होगा. सही जगह पे क्या कर रहा था ये? सारे बाकी ऐसे चूतियों की तरह खड़े हुए पीछे. God, something like God maybe, yeah. something like Bisleri. No, I don't think so. इतना नहीं हो सकता भाई. इतना नहीं हो सकता. ये तो बिल्कुल ही गलत है. मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ. ਇਹਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਖਾ ਲੈਣੇ. पहुँच गए यार, पहुँच गए, हम पहुँच गए. Well done boys. Boys well done. मतलब गाने बंद. जल्दी आ जाए, फिर मेरे गाने. जल्दी आए.